हेलो एवरीवन। तो कैसे हो आप सभी लोग? होप आप सभी अच्छे होंगे। सो वेलकम टू ऑल ऑफ माय यूट्यूब चैनल मंजीत मोटो ब्लॉग। तो कैसे हैं मेरी यूट्यूब फैमिली? होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, जैसे कि आप लोगों ने कल की वीडियो में आप लोगों ने देख ही लिया होगा, तो कल हम फ़ोन वगैरह लेके अब भैया की शॉप पे, तो हम टायरों की दुकान पर गए थे, वहाँ पर टायर वगैरह पूछे। तो हमने कल जो है टायर नहीं लिए थे, तो अभी आज हम जा रहे हैं टायर लेने के लिए। आज हमारा प्लान जो है वो बन चुका है, तो आज हम टायर लेकर ही आएंगे। तो देखते हैं कौन सा टायर हम ले लेंगे कौन सा नहीं। तो हमारे जो ललित भाई हैं वो भी मेरे साथ जा रहे हैं। तो अभी मिलता हूँ सीधा आपको बाइक पे। सो फाइनली अभी जो हमें कॉलेज में आया हुआ था मैं, तो अभी हम जा रहे हैं टायर लेने के लिए ललित भाई की बाइक के लिए। तो ललित भाई जो वहाँ से अब हमारी बाइक जो निकाल रहे हैं, तो अभी चलते हैं तो देखते हैं क्या सीन रहता क्या नहीं। तो ये रहा हमारा कॉलेज, पीछे चेक कर, ये रहा पार्किंग एरिया और ये रहा हमारा कॉलेज। तो अभी चलते हैं, देखते हैं क्या सीन रहता क्या नहीं। ये चेक करो भाई, ये रहा हमारा कॉलेज, चेक कर रहे हो। तो अभी हम चलते हैं, ललित भाई वो चेक करो, वो ललित भाई आ रहे हैं, चेक करो। ललित भाई हैं, इन्होंने बाइक जो निकाली है। अभी चलते हैं टायर लेने के लिए, तो देखते हैं क्या सीन रहता है क्या नहीं। तो आज ललित भाई बोला टायर जो लेकर ही आना है, तो देखते हैं चलते हैं। तो हम जो कॉलेज से अभी निकल गए हैं, तो अभी चलते हैं टायर वाली शॉप पे, तो लेते हैं टायर। तो फाइनली गए हम जो है टायर वाली शॉप पे पहुंच गए हुए हैं। तो अभी लेते हैं टायर, देखते हैं क्या सीन रहता है। ये चेक करो भाई, ये आ गया टायर वाली शॉप। हम जो कल यहीं से टायर पूछ के गए थे, ये चेक करो। पिछले ब्रेक से कराना पड़ता। मूड ब्रेक लाया कर। ये ललित भाई कर रहे बाइक पर, ये चेक करो। तो हमने कल जो यहीं से टायर पूछा हुआ था, तो आज हम वही लेने के लिए आए हैं। वो कितने क्या टायर है? अबे वो आते हैं अंदर। गाइस यार, जो हमने कल टायर देख के गए थे वो तो यहाँ दिखाई नहीं दे रहा यार। आ रहेगा आ गया, ये रहा गाइस, ये रहा। हाँ। कितने क्या भाई? तो गाइस देखते हैं भैया कहाँ पर है कहाँ पर नहीं, ये चेक करो। हम जो कल यहीं पर आए हुए थे, तो भैया पता नहीं कहाँ पर है कहाँ पर नहीं, वो चेक उधर है, वो उधर आए, उधर पहुँचा। तो गाइस ये है शॉप वगैरह। तो ये गाइस ये टायर पर है यहाँ पर, तो देख रहे हो। गाइस ये टायर चेक करो, ये वाला। वो कह रहे थे गोदाम से मंगा देंगे। है किधर वाला दे दे। आ थल्ले वाला वीरे। 12 नंबर और मंगा दे। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੇਖ ਮੋਟਿਆ ਓਏ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਵਾਂ ਹੈਗਾ। 12 ਨੰਬਰ ਇੱਡੇ ਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਥੋੜਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਚੌੜਾ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਚੌੜਾ ਹੈਗਾ, ਚੌੜਾ ਦੇ ਦਿਓ। 90 18 ਨੂੰ 21 ਦਾ ਹੋਊਗਾ। ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ? ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ 3 18 ਦਾ ਏਡਾ ਸਹੀ ਟਾਇਰ ਆਊਗਾ। ਹਾਂ ਏਡਾ ਹੀ ਮੋਟਾ ਹੋਊਗਾ। ਇਹ 16.5 ਦਾ ਓਏ 1650। ਚੌੜਾ ਕਿੰਨਾ? ਚੌੜਾ ਹੋਊਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ। गाइस ललित भाई जो पूछ रहे हैं, बस ठीक है। वहाँ पे 2150 ਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। 2100 ਦਾ। ਕੱਲ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ 1600 ਦਾ ਹੀ ਪਊਗਾ। 1600 ਦਾ। हाँ ठीक है ये। 12 ਨੰਬਰ। तो गाइस ललित भाई जो पूछ रहे हैं प्राइस वगैरह जो पूछ रहे हैं, तो अभी देखते हैं कौन सा लेने वाले कौन सा नहीं। तो अभी हम यही वाले लेने वाले, ये चेक करो, इसकी कंडीशन देख रहे हो गाइस, ये चेक करो। ये कौन सा टायर है? चलो TVS चेक करो भाई, TVS का टायर है ये। तो चेक करो भाई, जुम्बो कंपनी का टायर है, चेक करो। 18 नंबर टायर है ये। तो अभी इसको लेते हैं, फिर चलते हैं। तो इसको हम इंस्टॉल भी करवाएंगे बाइक में। तो अभी हम लेते हैं टायर, तो चलते हैं यहाँ से। तो गाइस जो मेरी बाइक है, उसके पिछले ब्रेक शू भी ख़त्म हो गए हुए हैं, तो वो भी हम नए डलवाएंगे। तो भी ये वाला तो भैया ये फ़ोटो वगैरह खींचे, तो ये बोल रहे थे कि टायर जो है गोडाउन में पड़ा हुआ है, तो वहाँ से लेकर आते हैं। तो देखते हैं, ये ललित भाई हमारे। हमने सोचा था गाइस कि ये टायर डलवाएंगे, ये वाला देख रहे हो। तो ये टायर गाइस बहुत ही महंगा बता रहे हैं, 2100 का बता रहे हैं, 21,000 का बता रहे हैं टायर। तो इतना तो हमारा बजट नहीं, तो हम यही वाला टायर लेने वाले हैं, ये चेक करो ये वाला। तो
सो गाइस हमें जो ये टायर मिल चुका है ये चेक करो। तो अभी हम जा रहे हैं तो इसको करवाते हैं इंस्टॉल। तो अभी हम चलते हैं घर। तो ललित भाई की जो बाइक है उसको उठाते हैं फिर चलते हैं इसको जो हमें इंस्टॉल करवाने। तो ललित भाई चेक करो, ललित भाई जो बाइक चला रहे हैं वो भाई। तो भाई ये चेक करो। तो अभी हमें इस टायर वगैरह हमको मिल चुका है। तो अभी हम जा रहे हैं घर। तो ये चेक करो ललित भाई जो बाइक चला रहे हैं चेक कर रहे हो। तो भाई ललित भाई बोल रहे थे पहले तो हम कॉलेज जाएंगे, उसके बाद कॉलेज के बाद हम जाएंगे घर। तो देखते हैं अभी चलते हैं कॉलेज तो उसके बाद हम जाएंगे घर। तो भाई ये हमने टायर लिया है तो कमेंट करके बताना का टायर कैसा है कैसा नहीं। तो अभी हम जा रहे हैं कॉलेज। तो कॉलेज के बाद हम जाएंगे घर। तो फिर जाएंगे वर्कशॉप तो इसको करवाएंगे इंस्टॉल। तो देखते क्या सीन रहता क्या नहीं। तो भाई ये रहा हमारा कॉलेज। तो अभी हम कॉलेज में आ चुके हुए हैं। तो ललित भाई जाएंगे अंदर। तो हाँ चकरा दे भाई ये हमारे कॉलेज का पार्किंग एरिया। तो ललित भाई जो अभी अंदर जाएंगे तो देख कर आते हैं। ओके तो भाई ये ललित भाई जा रहे हैं अंदर, पूछ कर आते हैं सर वगैरह हैं कि नहीं है। तो उसके बाद हम चलते हैं ये टायर को इंस्टॉल करवाने के लिए। चेक करो भाई ये टायर जो हमने लिया है चेक करो। कमेंट करके बताओ कि कैसा लग रहा है गाइस। तो भाई चलते हैं टायर वाले शॉप पे तो इसे करवाते हैं इंस्टॉल। तो आपको मिलता हूँ सीधा उधर। सो गाइस ये चेक कर ये जा ललित भाई। तो अभी हम चलते हैं इसमें करवाते हैं टायर इंस्टॉल। सो गाइस ये चेक कर रहे हो ललित भाई कैसे जा रहे हैं ये चेक करो। तो भाई ये टायर जो पंचर हो चुका है ये चेक करो। ये वाला टायर जो अभी हम इंस्टॉल करवाने के लिए जा रहे हैं चेक करो। ये वाला टायर देखो ललित भाई देख रहे हो भाई कैसे जा रहे हैं चेक करो। चेक करो भाई ये टायर ये वाला टायर चेक करो भाई। ये वाला टायर गाय बिल्कुल ये फट चुका है। तो अभी हम जा रहे हैं भैया की शॉप पे। तो वहाँ पर करवाते हैं नया टायर इंस्टॉल। तो चलते हैं वहाँ। तो आपको मिलता हूँ उधर उधर। जो हम भैया की शॉप पर आ चुके हैं ये चेक करो। ये रहे भैया जो हमारे टायर इंस्टॉल करने वाले हैं। और भैया कैसा है ये देख। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? कर रहे भाई ये भैया हमारा टायर जो इंस्टॉल करने वाले ये वाला चेक करो। ये वाला टायर और अपने बंदे याद हाँ इन्हें कुछ कहना यार। ये रही बाइक ललित भाई ये बाइक लगाने तो ये टायर करते हैं इंस्टॉल इसमें। तो ये भी हम इंस्टॉल करवाएंगे ये वाला चेक कर रहे हो ब्रेक शू। ये वाला टायर इसका जो ये चेक करो। ये वाला टायर जो इसका बिल्कुल खराब हो चुका है ये चेक करो। ये वाला टायर हाँ हाँ आओ। तो गाइस इसको करवाते हैं इंस्टॉल। तो देखते हैं क्या सीन रहने वाला क्या नहीं। भाई बोल लगी मेरी बाइक चेक कर रहे हो। हवा तो नहीं भरनी है आगे लग नहीं अच्छे। भैया जो भी टायर वगैरह फिट कर रहे हैं तो देखते हैं। 3 hours later. ललित भाई ने टायर वगैरह इंस्टॉल करवा दिया हुआ है। तो मैं आपको यहाँ पर रुक के दिखाता हूँ। तो भाई यहाँ पर रुकते मैं आपको दिखाता हूँ ललित भाई ने टायर जो इंस्टॉल करा दिया हुआ है। तो ये चेक करो भाई ललित भाई ये टायर जो इंस्टॉल करा दिया हुआ है चेक कर रहे हो। ये टायर ललित भाई जो इंस्टॉल करा दिया हुआ है। तो इसकी जो बाइक ये चेक करो भाई। ये चेक करो भाई ललित भाई क्या कर रहे हैं। तो क्या इसकी जो सर्विस वगैरह भी करवाने वाली है वो भी हम करवाएंगे। तो अभी चल ये चेक कर भाई बिजली मारने की कोशिश। ये चेक कर भाई क्या कर रहा है ललित भाई देख रहे हो भाई। देख रहे हो ललित भाई जो बिजली मारने की ट्राई कर रहे हैं देख रहे हो। चलो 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 अभी तो भाई देख रहे हो भाई ललित भाई बिजली मारने की ट्राई कर रहे हैं। तो देख रहे हो भाई ललित भाई बिजली मारने की ट्राई कर रहे हैं। तो गाइस अभी हम चलते हैं कॉलेज। तो वीडियो करते हैं यहीं पर एंड। होप का ही आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी आपको। तो मिलता हूँ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।